लिमिट स्पेस, टॉलरेंसेस एंड गेजेस। ओके, ये विजिबल है ना, क्या बड़ा करूँ और? ठीक है ना, इतना इज ओके ना, ये दिस स्क्रीन, हेलो, यस सर, ये बड़ा है। सो नाउ लिमिट्स फिट्स एंड टॉलरेंसेस वी आर स्टडिंग। सो फॉर दैट इंडियन स्टैंडर्ड इज IS 919/1963। सो हियर इन दिस फिगर यू कैन सी दिस ग्रीन कलर, आई हैव गिवन सम कलर कोड हियर, सो फॉर होल दिस ग्रीन कलर इज देयर। सो इट इंडिकेट्स एक्चुअली see what happens, there is one assumption in this IS 919/1963, this figure actually, and the tolerance is shown on one direction only. This is for your arithmetic calculation and understanding, but actually speaking, this tolerance is on diametrical side, means whatever tolerance here shown, this is actually in the diameter it should be. But to have the calculation in a better fashion, we are showing on the one side, okay, and this is for shaft. I have selected purple color, which is for shaft, and you can see here in this figure, the same thing in this circular fashion, whatever shown here, it is shown by a small band. This is a tolerance band. So ye itna sab nikalne ke bajaye aap logon ne sirf itna nikala, so it is नॉन टू बी इक्विवेलेंट। इसका साइड व्यू यानी ये है एक्चुअली, और इसका स्कीमेटिक व्यू हमने ये निकाला, यानी ये जब हम लोग करेंगे और इधर होल लिखेंगे, तो इसका मतलब होल अपर लिमिट एंड दिस इज होल लोअर लिमिट, एंड शाफ्ट के लिए वैसे ही, शाफ्ट का अपर लिमिट, शाफ्ट का लोअर लिमिट, एंड देयर इज अ जीरो लाइन। आप बोलेंगे ये जीरो लाइन क्या है? तो ये जीरो लाइन ऐसा है कि जीरो लाइन इंडिकेट्स द नॉमिनल साइज और द बेसिक डायमेंशन। फॉर एग्जाम्पल 550 x 7 g6, so 50 is a nominal diameter, okay, 50 is a nominal diameter, so and this zero line indicates 50.000, zero line or base line or reference line. So from that the tolerances are measured, fundamental deviation is also measured. We will see what is fundamental deviation. First we will see as per this figure, what is UD is upper deviation. Now upper deviation for hole, this is upper deviation for hole. You can show this arrow here, okay, upper deviation for hole. Similarly upper deviation for shaft, it is this, okay, you can see the center of this cursor, okay, so this is upper deviation of shaft. Similarly lower deviation of hole and lower deviation of shaft, okay, it is there. Then th, that is this distance is tolerance for hole, so tolerance for hole, and ts is tolerance for shaft, so this is tolerance for shaft. So what is tolerance? Basically tolerance is defined as difference between upper and lower deviation of the hole or of the shaft. So tolerance is separately for hole and shaft. And there is one more definition, allowance. Allowance is an intentional difference between the hole dimension and shaft dimension to achieve the function. So as per the function, it is the intentional difference. That difference may be very close, that difference may be very large, large clearance will be there. So what is allowance? Allowance is the this one, that is the lower dimension of hole and upper dimension of shaft. So this is the allowance, okay. Now there is one term, fundamental deviation. So fundamental deviation is a deviation of the hole or shaft which is close to the baseline or zero line. For example, in shaft it is this fundamental deviation, okay, that is the basic deviation. So fundamental deviation plus tolerance, now in this case the tolerance in the reverse direction, and in this case the tolerance is in the up direction. This fundamental deviation plus tolerance is the upper limit, okay, and so here in case of shaft, in this case
is a clearance example it is shown. So lower limit is actually fundamental deviation plus tolerance is lower limit, and fundamental deviation is upper limit option. So here you need not make it by heart this all terminology. First draw the figure. When you draw the figure and give the name, you yourself can define from means. In short, these definitions are nothing but you are describing what you are observing. That is nothing but the definition. From this figure you can create the definition. अभी तो मैंने आपको जितना डेफिनेशन ये किए वो आप लिखते बैठो कि तो 2 पैसे भी ज़्यादा आपको हो जाएंगे. लेकिन ये जब हम लोग लॉजिकली एक बार हमारे माइंड में आ गए और फिगर शुड बी ऑलवेज इन फ्रंट ऑफ यू. सो दिस फिगर यू विल ऑब्जर्व एवरीवेयर इफ यू गो टू यूर नेट एंड अदर थिंग. दिस इज माई क्रिएशन लॉन्ग बैक ऑलमोस्ट 1995-96 का मेरा क्रिएशन है ये. दैट टाइम वी यूज टू use that overhead projector. You can see these slides, okay? This blue shade you can see here, na? Two dash, that slide number I have given. So, uska baad mein humne photo nikal ke uski abhi computerized mein isme bhi slide tayar kiye. Isme PPT jaisa humne uska slide tayar kiya aapko dikhane ke liye. So, now on the I will go to another basic that is hole based system and shaft based system. So please give me feedback whether you have understood the basics of limit fits. Anybody? Yes, hello. Hello. Yes, disturbing आवाज आ रहा है. कोई तो open करके clearly बोलो ना. Many people can speak to me. किसी को कुछ डाउट है तो अभी बोलो मेरे को. एक वी कैन गो बैक एंड अगेन कम. ओके, बिकॉज दिस इज द टाइम व्हेन यू शुड अंडरस्टैंड. सो और सर फंडामेंटल डिविजन का एक्चुअली इम्पोर्टेंस क्या है सर? हाँ अभी बताता हूँ फंडामेंटल डिविजन्स का इम्पोर्टेंट क्या है. तो ये चीज समझने के लिए हम थोड़ा सा आगे जाएंगे कि फंडामेंटल डेविएशन का यूज क्या है. तो वी विल गो टू दिस सिस्टम. करेक्ट, मुझे क्योंकि ये चीज मुझे एक्सप्लेन करना ही था. इसके पहले इस बच्चे के माइंड में ये आ गया तो आई एम इन द राइट पाथ. ओके, सो उसके पहले हमको होल बेस्ड सिस्टम और शाफ्ट बेस्ड सिस्टम सीखना थोड़ा जरूरी है. व्हाट इज होल बेस्ड सिस्टम? होल बेस्ड सिस्टम, इन होल बेस्ड सिस्टम होल इज द बेस. ओके, और होल इज कॉन्स्टेंट and shaft is changing its size. So in that case we can define clearance fit, transition fit and interference fit. In shaft based system, shaft is constant and hole is changing. Generally we are using hole based system. ye hole based system hum kyun use karte hain main batata hu aapko. Hole based system yani hum log koi bhi hole marte hain to drill karte hain usko. To हमारा एक वो हम चेंज नहीं कर सकते. शाफ्ट हम लोग टर्निंग करके चेंज कर सकते अलग अलग कट मार के. अगर हमने शाफ्ट बेस रखा तो शाफ्ट तो हर बार हमारा अलग आने वाला है. फॉर एग्जांपल 520 का हमने एक शाफ्ट ले लिया. 520 का होल अगर हमने ड्रिल किया तो वो एक पर्टिकुलर साइज का आने वाला है और उसमें हम चेंज नहीं कर सकते क्योंकि वो ड्रिल जो मारेगा वही हम लोग कर सकते हैं. लेकिन शाफ्ट में ऐसा नहीं. शाफ्ट में हम लोग मैन्युअली कट लेके उसमें कम ज्यादा कर सकते हैं. कम तो नहीं कर सकते डायमीटर, लेकिन ज्यादा है तो उसको कम कर सकते हैं. तो कंट्रोल ऑफ डायमेंशन इज इजीली पॉसिबल ऑन शाफ्ट. दैट्स व्हाई व्हाट वी डू इज मोस्ट ऑफ द केसेस वी आर यूजिंग होल बेस्ड सिस्टम एंड एच होल इज टेकन एज रेफरेंस. तो एच होल क्या है मालूम है क्या? तो ये थोड़ा सा मैं आपको ये दिखाता हूँ. ये देखो, ये अलग अलग होल सिस्टम है. ये जैसा मैंने बोला ग्रीन कलर इज फॉर होल एंड पर्पल कलर इज फॉर शाफ्ट. तो ये अलग अलग एच होल के अपने टॉलरेंस है और ये उसके फंडामेंटल डेविएशन है. फंडामेंटल डेविएशन यानी समझो 50 mm का मेरा बेसिक साइज है तो उसका होल का लोअर लिमिट ही 50 पॉइंट कुछ तो होगा. सो अलग अलग ग्रेड जो दिए है हमने, अलग अलग जो क्लासेस ऑफ होल्स है ए शाफ्ट
सॉरी ए होल, बी होल, सी होल, डी होल, इसके लिए वो अलग अलग फंडामेंटल डेविएशन आएंगे. वैसे ही ए शार्प, बी शार्प, सी शार्प, डी शार्प, इसके लिए अलग अलग फंडामेंटल डेविएशन आएंगे. तो ये फंडामेंटल डेविएशन इज अ स्टैंडर्ड वैल्यू, देर इज अ चार्ट फॉर दैट. कि फंडामेंटल डेविएशन मतलब जीरो से ही वो होल कितना ऊपर होना चाहिए लोअर लिमिट का, और शाफ्ट का अपर लिमिट जीरो से ही कितना नीचे होना चाहिए, इसका एक स्टैंडर्ड वैल्यू, दैट इज फंडामेंटल डेविएशन. एंड अलग अलग क्लासेस जो है, जैसे फॉर एग्जाम्पल 550H7 वी से, सिमिलरली इफ आई से 550D7, तो डी का फंडामेंटल डेविएशन दिया रहेगा हमारे पास बाय फॉर्मूला डी डी के लिए. वैसे ही डी शाफ्ट के लिए फंडामेंटल डेविएशन ऐसा दिया रहेगा, क्योंकि वो अपने चार्ट में है. लेकिन हम लोग जनरली यूज क्या करते हैं, होल बेस्ड सिस्टम एच होल यूज करते हैं, क्योंकि ड्रिल करने के बाद ड्रिल का जो मिनिमम डायमीटर है, जो एक्चुअली नॉमिनल साइज के लिए या बेसिक साइज के लिए बनाया है, तो उतना तो डायमेंशन आने ही वाला है. जैसा 20 का मैंने ड्रिल मारा तो 20.00 तो आने ही वाला है डायमेंशन, और उसका प्लस साइड भी आ सकता है थोड़ा सा अगर रन आउट वगैरह हो जाएगा. तो इसलिए हम लोग एच होल जनरली लेते हैं एज अ रेफरेंस, एच, दैट्स व्हाई यू मे सी 550H7G6 और H8. एच हमेशा रहेगा, इसका कारण ऐसा है कि एच का फंडामेंटल डेविएशन जीरो है. लेकिन शाफ्ट हमें, शाफ्ट हमेशा कभी एच आप ले लेंगे, शाफ्ट हम ए लेंगे, बी लेंगे, डी लेंगे, कभी कभी पी लेंगे. तो अब आया हुआ क्वेश्चन फंडामेंटल डेविएशन. तो फंडामेंटल डेविएशन बाय डेफिनेशन इज द, इट इज द डेविएशन व्हिच इज क्लोज टू बेसलाइन. तो इन केस ऑफ दिस बी, सी बी का एक ऐसा बैंड रहेगा, अपर लिमिट ऑफ शाफ्ट, लोअर लिमिट ऑफ शाफ्ट. तो ये केस में अपर लिमिट ऑफ जो शाफ्ट है, दैट इज फंडामेंटल डेविएशन. और ये जो डायमेंशन है वो हमको, इट इज गिवन इन द योर एग्जांपल और इन द प्रॉब्लम. तो उसका एक चार्ट है, मैंने अभी यहाँ पे वो नहीं है एक्चुअली ये स्लाइड में. तो फंडामेंटल डेविएशन का एक चार्ट मैं आपको बाद में दिखाऊंगा. तो दैट हैज टू बी गिवन इन द प्रॉब्लम एक्चुअली. तो ये देखो कैसा है फंडामेंटल डेविएशन, ये ए टू एच, ये जो भी शाफ्ट है, इसके लिए निगेटिव रहता है हमेशा. क्यों? क्योंकि ये जीरो लाइन के नीचे, मतलब ये क्लियरेंस जोन है. क्लियरेंस जोन यानी क्या, ये जो होल बेसिस सिस्टम है अभी जो हमने यहाँ पे देखा, या शाफ्ट बेस सिस्टम है, इसमें तीन टाइप के फिट है. कौन से फिट है, जब ये होल बड़ा है और शाफ्ट छोटा है, यानी शाफ्ट का अपर लिमिट भी होल के लोअर लिमिट से कम है, उससे नीचे है, तो हम कहेंगे क्लियरेंस जोन और क्लियरेंस फिट. ओके, हैव यू अंडरस्टूड? अपर लिमिट ऑफ शाफ्ट इज लेसर देन लोअर लिमिट ऑफ होल, ये जब कंडीशन रहती है तो क्लियरेंस फिट रहता है. और क्लियरेंस फिट में क्या रहता है, हमेशा फंडामेंटल डेविएशन ऑफ द शाफ्ट जो है वो जीरो लाइन से नीचे रहता है. ये जीरो लाइन और ये जीरो लाइन एक ही है, ये सेपरेटली हमने होल का और शाफ्ट का दिखाया. दिस इज द बेसिक डायमेंशन, जीरो लाइन मीन बेसिक डायमेंशन. और अगर हमने एच होल के पहले वाला होल लिया तो उसका फंडामेंटल डेविएशन प्लस रहेगा, बट वी आर नॉट डूइंग दैट, वी आर जनरली यूजिंग एच एज अ होल, स्टैंडर्ड होल. और रीजन में भी आपको बताया कि एच का वो जो ये डायमेंशन है मिनिमम, वो तो आपको होना ही है. तो ड्रिल का एक स्टैंडर्ड डायमेंशन रहता है इन द स्टैंडर्ड कंडीशन, व्हेन देयर इज नो ऑब्लॉन्गिटी और व्हेन देयर इज नो रेडियल रन आउट. आप ड्रिल परफेक्टली मारोगे तो उसको आप एग्जैक्ट साइज मिलेगा आपको, तो उसका जो लोअर लिमिट रहेगा आपका वो रहेगा 50.000, तो मींस दैट एनी साइज, दैट इज जीरो जीरो साइज. एंड सम अपर लिमिट इज मेंशन, इससे नीचे तो वो डायमेंशन आएगा नहीं. 50 का बोर मारा तो 50 के नीचे वाला तो आएगा नहीं, तो यानी एच होल हम लोग ले लेते हैं एज अ रेफरेंस. देन दैट सेवंथ ग्रेड वगैरह, इससे डिपेंड होता है वो टॉलरेंस बैंड आपका कितना है. जैसे ये ग्रेड वैल्यू है ऐसा, जैसे IT4 यानी फोर्थ ग्रेड वाला टॉलरेंस, फिफ्थ ग्रेड वाला टॉलरेंस, सेवंथ ग्रेड वाला टॉलरेंस, तो उसका वैल्यू थोड़ा सा बढ़ता जाता है, कौन सा, टॉलरेंस जोन का. लेकिन फंडामेंटल डेविएशन सेम रहेगा फॉर द पर्टिकुलर क्लास ऑफ होल. तो ये ए टू एच है, इसके लिए फंडामेंटल डेविएशन निगेटिव रहेगा. तो दिस इज ऑल मेंशन इन योर प्रॉब्लम और इन आवर स्टैंडर्ड चार्ट
आफ्टर सम टाइम आई विल शो यू दैट फंडामेंटल डेविएशन चार्ट. और ये जो बीच का जो पोर्शन है ना H टू दिस M, H टू N, ये जो है आपका यहाँ पर H टू M rather, यहाँ तक आपका ऐसा कंडीशन है कि ये ट्रांजिशन जोन है. ये बीच का जो जोन है वो ट्रांजिशन जोन है. ये ट्रांजिशन फिट यानी क्या है कि ये तीन कंडीशन है ट्रांजिशन जोन में. ये देखो ये अपर लिमिट ऑफ शाफ्ट है, ये जैसे ही इसको क्रॉस करके ऊपर गया कि हमारा ट्रांजिशन जोन चालू हो गया. हम देखो ये हम ये नो मैंस लैंड में एंट्री कर गए हैं. सपोज वी कैन से दिस इज इंडिया दिस इज चाइना. सो ये जो जोन है ये जोन है कि दोनों दोनों का उसमें ये है, दोनों ने उधर कुछ एक्टिविटी करना नहीं. मतलब ये जो एक्चुअली है ना, ये जब जब हमारा ये अपर लिमिट शाफ्ट का क्रॉस कर देता है तो हम ट्रांजिशन जोन में आ गए. सेम तो उसमें ये हो सकता है कि अभी तक ये लोअर लिमिट ने क्रॉस नहीं किया है. एंड इन दिस केस व्हाट हैपेंस, दिस लोअर लिमिट इज आल्सो क्रॉस, अपर लिमिट इज आल्सो क्रॉस लोअर लिमिट ऑफ द होल, बट अपर लिमिट इज नॉट येट क्रॉस. अभी यहाँ पे हमने क्रॉस किया बट वी आर स्टिल इन ट्रांजिशन. तो ये जो लोअर लिमिट जब तक इसको छोड़ के नहीं जाता है ऊपर, फॉर एग्जाम्पल इन दिस केस, जैसे ये लोअर लिमिट ऑफ शाफ्ट अपर लिमिट ऑफ होल से भी ऊपर गया, सो दिस इज नोन एज इंटरफेरेंस फिट. ये फोर्स फिट और प्रेशर फिट रहता है, और श्रिंक फिट जिसमें होल गर्म करके बड़ा करते हैं और शाफ्ट अंदर डालते हैं और फिर ठंडा होने के बाद वो इसको इतना पकड़ के कस के पकड़ लेता है. सो इट इज लाइक दैट. सो श्रिंक फिट और प्रेशर फिट और फोर्स फिट, दिस इज वेरी वेरी क्लोज फिट. दिस इज ऑल्सो फोर्स फिट बट विथ लाइट प्रेशर यू कैन हिट. दिस इज क्लियरेंस फिट. ओके, इजिली अंदर पास हो जाए तो दिस इज क्लियरेंस फिट. सो वॉट आर वेरियस फिट, क्लियरेंस फिट, ट्रांजिशन फिट एंड इंटरफेरेंस फिट. सेम अगर शाफ्ट बेस सिस्टम हम यूज कर लेते हैं तो सेम थिंग है. अगर शाफ्ट हमारा बेस है तो ये ऐसा शाफ्ट बेस होगा कि उसका अपर लिमिट जीरो को ये होगा, लोअर लिमिट कुछ टॉलरेंस के हिसाब से रहेगा. एंड दिस विल बी अवर क्लियरेंस. ये उस समय होल विल बी चेंजिंग, तो ये होल जो रहेगा, ये कंडीशन आया तो क्लियरेंस, ये ट्रांजिशन और ये इंटरफेरेंस. ओके सॉरी जस्ट अ मिनट. इफ शाफ्ट इज बिगर ना, जस्ट इन दिस केस व्हाट विल हैपन, दिस हाँ या करेक्ट, पर्पल कलर इज गिवन टू शाफ्ट. So when shaft is bigger than hole, then this is interference. So it is first one is clearance, second one is transition, third one is interference. So now for clearance zone, now when H hole, we are using this hole based system. So in hole based system, H hole is taken as reference, and this fundamental deviation from A to G, this is negative for shaft. From H to M, it is interim between as mentioned in our chart, and then N onward again up to Z, and there are special grades. Special classes Z A, Z B, Z C. For this, what happens is your fundamental deviation is positive. मतलब उधर ही हमको मालूम पड़ता है कि फंडामेंटल डेविएशन पॉजिटिव दिया है शाफ्ट को. इसका मतलब क्या है, फंडामेंटल डेविएशन फॉर शाफ्ट इज पॉजिटिव मीन्स ये इंटरफेरेंस जोन की तरफ जा रहा है. लेकिन एग्जैक्ट कैलकुलेशन करने के बिना हमको मालूम नहीं पड़ेगा कि वो ट्रांजिशन है क्या इंटरफेरेंस है, क्योंकि ये कंडीशन उसमें आ सकता है. इज इट दिस कंडीशन और दिस कंडीशन, अगर ऐसी कंडीशन है कि लोअर लिमिट ऑफ शाफ्ट दो इट इज लेस देन अपर लिमिट ऑफ होल, बट अपर लिमिट ऑफ शाफ्ट इज ग्रेटर देन अपर लिमिट ऑफ होल, तो ये जो कंडीशन जब आती है तो आपको ट्रांजिशन जोन है. लेकिन इवन लोअर लिमिट ऑफ शाफ्ट जब क्रॉस करके जाता है अपर लिमिट ऑफ होल को तो वो इंटरफेरेंस आता है. तो जब तक एग्जैक्ट कैलकुलेशन करके आप नहीं देखते जो बाद में हम लोग ये यूज करने वाले फॉर्मूला दैट आई इज यूनिट टॉलरेंस एंड दैट ऑल फॉर्मूला वी आर गोइंग टू यूज, तब तक हमको वो मालूम नहीं पड़ेगा कि इज इट ट्रांजिशन और इंटरफेरेंस. आई थिंक रिगार्डिंग दैट फंडामेंटल डेविएशन यू आर क्लियर नाउ. एनीबडी, समबडी हैज आस्क्ड मी दिस क्वेश्चन सम टाइम्स बिफोर, एनीबडी प्लीज आंसर मी. हेलो, हाँ
if you still have any doubt you can ask. Bolo. Open karo na apna mic, mic open karo. Sir. Haan bolo. Sir ye jo shaft hai, matlab abhi shaft ka jo baseline o wala baseline hai purple color ka, upar z z wala shaft hai. To sir ye jo lower limit rahega like जो बेसलाइन के पास रहेगा वो शाफ्ट का लोअर लिमिट ही रहेगा ना? नहीं नहीं एक एक अरे ये जो रिप्रेजेंटेटिव फिगर है फॉर एग्जांपल हम लोग ये जो टॉलरेंस अभी आपको कैसा बताए ये चीज हाँ इधर बताता हूँ मैं थोड़ा सा समझा के हाँ ये देखो ये जो दिखाई दिया है ना हमने देखो सिक्स हमने एक कैलकुलेट किया बाद में एक जगह में तो 65.000 ये होल बेस सिस्टम है. क्यों होल बेस सिस्टम है? ये हमारा देख 65H7F6 एक हमने एग्जांपल में आपको दे रहा हूँ. 65 इज अ नॉमिनल डायमेंशन. तो 65.00 इज अ बेस लाइन H7 एंड F6 सो H होल बेसिक होल है तो उसका लोअर लिमिट है 0 एंड 7th इज अ ग्रेड जिसका टॉलरेंस हमने कैलकुलेट किया और वो टॉलरेंस कैलकुलेट करके आया 65.0304 ये कैलकुलेट करके आपका टॉलरेंस आया. और अभी अभी ये जो फंडामेंटल डेविएशन है ना 0.030 तो ये दिया है इसमें प्रॉब्लम में फंडामेंटल डेविएशन फॉर एफ शाफ्ट. क्योंकि एफ शाफ्ट चालू कैसा करें हम लोग तो एफ शाफ्ट का फंडामेंटल डेविएशन है -0.03 तो 65 में से 0.03 माइनस करने के बाद अपने को अपर लिमिट आएगा. ये देखो आया ना 65 में से फंडामेंटल डेविएशन माइनस करने के बाद आपको क्या आया अपर लिमिट आया. और आप बोलेंगे ये टॉलरेंस बैंड का ये जो विड्थ क्या है यानी लोअर लिमिट ये तो हमने उसका टॉलरेंस कैलकुलेट किया. वो टॉलरेंस कैसा कैलकुलेट करने का तो F6 सो सिक्स ग्रेड का एक कैलकुलेशन है यहाँ पे IT6 बोल के तो ये देखो ये IT6 का एक कैलकुलेशन हमने किया और उसका वैल्यू आया इतना 0.019 तो वो उससे फिर माइनस किया. मतलब ये जो डायमेंशन आया था ना अपर डायमेंशन उससे माइनस किया तो ये लिमिट आया देखो 64.951. अभी इसमें इतना क्लियर हो जाता है ये दोनों का जो डिफरेंस है वो शाफ्ट का टॉलरेंस है, ये दोनों का जो डिफरेंस है वो होल का टॉलरेंस है और ये जो है वो फंडामेंटल डेविएशन है. आप बोलेंगे एच होल का फंडामेंटल डेविएशन किधर गया? एच होल का फंडामेंटल डेविएशन 0 है इसीलिए ये सिस्टम रेफरेंस के लिए अच्छा है एंड मोस्ट ऑफ द टाइम वी आर मेंशनिंग एच होल as a reference. Understood? Yes, sir. मतलब ये जो band है ना ये band की जो width है वो tolerance है, tolerance for shaft, tolerance for hole, जो हमने पहले terminology में देखा वो. ऐसा. सर जब ये शाफ्ट ऊपर जाता है जब वो ये इंटरफेरेंस फिट हो जाता है तो सर उसका फंडामेंटल डेविएशन कौन से कैलकुलेट करते हैं? बेसलाइन टू अपर या बेसलाइन टू लोअर? बेसलाइन टू लोअर, करेक्ट, वेरी गुड क्वेश्चन. कि ये तो क्लियरेंस जोन का हमने एग्जांपल दिया इसीलिए मैंने तुम्हारे कल के वो जो राइट अप था ना इसका कल के प्रैक्टिकल किसी ने अटेंड किए होंगे तो उसमें दो मैंने एग्जांपल आपको बोले एक क्लियरेंस जोन का और एक इंटरफेरेंस का है. पी शाफ्ट लिया जैसे हम यहाँ पे वेरी गुड क्वेश्चन दिस दैट इज एक्सपेक्टेड इन फैक्ट कि तुम लोग जागा है ये मालूम पड़ता है इससे हम लोगों को. देखो पी शाफ्ट किधर है बच्चों? ये इधर पी शाफ्ट क्या है? पी शाफ्ट जीरो लाइन के ऊपर दिख रहा है ना आपको ये देखो जीरो लाइन के ऊपर दिख रहा है. इसका मतलब इसका फंडामेंटल डेविएशन मैंने डेफिनेशन क्या बताया आपको फंडामेंटल डेविएशन fundamental deviation is a deviation which is close to baseline or which is close to basic size. So P shaft में fundamental deviation कौन सा रहेगा? Lower limit के लिए रहेगा. ये देख लो आप लोग, ये दिख रहा है ना यहाँ पे? Can you see this? Yes, yes sir. हाँ, तो ये इसके बाद n के इसके बाद आपका एक ऐसा limit है वो ऊपर चला जाएगा. यानी फंडामेंटल डेविएशन आपका पॉजिटिव होता चला जाएगा एंड दैट यू विल रिवील फ्रॉम दिस प्रॉब्लम ओनली. ये जो प्रॉब्लम दिया है ना आपको इसमें अपना एफ शाफ्ट है तो एफ शाफ्ट के लिए फंडामेंटल डेविएशन निगेटिव है. ये निगेटिव क्यों है? क्योंकि एफ शाफ्ट क्लियरेंस जोन में है. ये देखो जी के पहले है ना एफ तो वो निगेटिव है फंडामेंटल डेविएशन. ये केस में आपको पॉजिटिव में मिलेगा. समझे?
Okay, have you got the answer? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Nupur ya or Siddhi sir. हाँ सिद्धि है करेक्ट करेक्ट ओके क्योंकि आवाज पर थोड़ा थोड़ा सा फैमिलियर लगा हमको तो है थोड़ा मेरा है मतलब रेपर स्टूडेंट के साथ ये इधर चेहरा दिखता नहीं है तो पूरा मेरा पीपीटी और इधर ये ब्लैक कलर है जिसमें वो कल नाम दिखता है हाँ एसआर लिखा है बराबर है बरा, तो इसमें से शॉर्ट फॉर्म लिखा है वेरी गुड मतलब ये इंडिकेशन आता है इसमें वेरी नाइस ये देखो ये तो गेज का है ये बाद में हम लोग तो करेंगे तो हम हाँ और एक चीज भी आपको बताता हूँ अगर एच होल हमने नहीं लिया इसके बजाय हम लोग लेते हैं एम होल ऐसा कभी पूछा नहीं अभी तक हमने लेकिन एक क्यूरियोसिटी अगर हमने एम होल ले लिया तो एम होल के केस में हमको फंडामेंटल डेविएशन ऑफ होल भी देना पड़ेगा तो ये एक नया कटकट तैयार होगा इसीलिए हम लोग क्या करते हैं एच होल ही लेते हैं ताकि एक तो डायमेंशन हमारा पक्का बेस बने यानी लोअर लिमिट ऑफ द होल ऑलवेज इट इज मैचिंग विद जीरो तुम्हारा एक मार्क तो फिक्स ही हो गया मतलब 65 का अगर होल दिया है तो 65.000 इज द लोअर लिमिट ऑफ होल और उसका टॉलरेंस ऐड करने के बाद हमको ये मिलेगा क्या मिलेगा अपर लिमिट ऑफ होल मिलेगा लेकिन समझो ऐसा एम होल या एन होल हमने ले लिया और ये पी शार्प एन शार्प ऐसा ले लिया तो अभी आपको कैसा मालूम पड़ेगा कि ये तो नीचे है और ये तो ऊपर है हा? तो ये हमको मालूम पड़ेगा ये जीरो लाइन के नीचे है और ये जीरो लाइन के ऊपर है यानी क्लियर कट इंटरफेरेंस फिट हो गया यानी शाफ्ट ये नीचे है यानी सॉरी होल नीचे है और शाफ्ट बड़ा है तो इंटरफेरेंस फिट हो गया लेकिन अगर हमने ऐसा किया ये पी वाला शाफ्ट ले लिया पी वाला शाफ्ट ले लिया और डी वाला होल लिया तो ये मालूम नहीं पड़ेगा वो एक दूसरे को क्रॉस हो रहे क्या स्टील क्लियरेंस में है क्या इंटरफेरेंस हुए ये मालूम नहीं पड़ेगा यानी अगर मैं बोलूं 65 D6 एंड P7 आप क्या करेंगे क्योंकि D भी ऊपर है और P भी ऊपर है तो कौन किसको क्रॉस कर रहा है क्या वो टच कर रहा है क्या अभी तक नीचे वो मालूम नहीं पड़ेगा तो वो केस में आपको क्लियरेंस जोन है ट्रांजिशन इंटरफेरेंस ये मालूम करने के लिए एक्चुअल कैलकुलेशन ही करना पड़ेगा तो एक्चुअल कैलकुलेशन करने के बाद हमको मालूम पड़ेगा हाँ यार इसका लोअर लिमिट इसके अपर लिमिट से वो ऊपर है तो क्लियरेंस है नहीं तो फिर ऑल दोस कंडीशन विच आई वाज टीचिंग हियर ओके तो ऐसे भी कंडीशंस आते हैं दैट इज नॉट एट योर लेवल वी आर नॉट आस्किंग दैट कॉम्प्लिकेटेड प्रॉब्लम्स मतलब हम तो जनरली एच ही आपको होल दे देंगे ओके लेकिन अगर किसी ने पूछा डी होल और ये तो यू शुड बी इन अ पोजीशन टू कैलकुलेट एज पर द प्रोसीजर तो अभी एक्चुअली 10:04 हो गए वी हैव सम टाइम सो आई विल एक्सप्लेन यू सो दीज आर वेरियस क्लासेस ऑफ होल ए टू जेड उसमें पांच क्लासेस नहीं है आई एल ओ क्यू यू ये जो अपना आ है I O Q I O U ये इसमें नहीं है I L O Q U ये नहीं दिख रहे देखो एंड एडिशन कौन सा है मालूम है क्या JS नाम का एक शाफ्ट और होल ऐड किए JS और ZA ZB ZC ये नॉमेनक्लेचर है एज पर आवर IS 919/1963 I L O Q U ये नहीं है मतलब हमारा फॉर्मूला क्या रहेगा ए टू जेड माइनस आई एल ओ क्यू यू प्लस जे एस जेड ए जेड बी जेड सी दिस इज द फॉर्मूला इन आवर ओन स्टाइल ए टू जेड माइनस आई एल ओ क्यू यू प्लस जे एस यहाँ पे है बीच में ये जे एस यहाँ पे ट्रांजिशन जोन में जेड ए जेड बी जेड सी ये क्लियर कट इंटरफेरेंस जोन में तो ये JS ये ट्रांजिशन जोन है ये तो ये है बेसिकली ये जीरो लाइन और ये जीरो लाइन एक ही है ये खाली ये एक दूसरे में अगर मिक्स कर देते तो तुमको जंबलिंग होता था इसलिए अलग करके सेग्रीगेट करके दिखाए बिकॉज दिस इज बेसिकली दिस ओनली मतलब व्हाट वी कॉल नाउ असेंबली ओनली इज गोइंग टू फिट विद इन ईच अदर दैट इज अबाउट क्लासेस वेरियस क्लासेस ऑफ होल एंड शाफ्ट
दिस इज फॉर क्लासेस फॉर होल, दिस इज क्लासेस फॉर शाफ्ट, और बाद में हम लोग ग्रेड की तरफ आएंगे. तो क्लास और ग्रेड मिलके आपको फिट का एग्जैक्ट आइडिया आएगा. बेसिक डायमेंशन तो रहेगा ही रहेगा, तो क्लास एक रहेगा और ग्रेड रहेगा. फॉर एग्जाम्पल हमने यहाँ पे आपको पूछा होल एंड शाफ्ट असेंबली इज डेसिग्नेटेड एज 65H7F6. तो H इज अ क्लास ऑफ होल, 7 इज अ ग्रेड ऑफ होल. ग्रेड के हिसाब से टॉलरेंस कम ज्यादा होता है. ये आंकड़ा जितना ज्यादा रहेगा, 7 के बजाय 8 आएगा तो टॉलरेंस बैंड बढ़ेगा, क्योंकि 8 इनटू दैट दैट मल्टीप्लाइंग फैक्टर ऑफ I दैट यूनिट टॉलरेंस विल बी देयर. सिमिलरली F इज अ क्लास ऑफ शाफ्ट, 6 इज ग्रेड ऑफ शाफ्ट. यू अंडरस्टैंड? एंड ये टोटल 565 फाइव नहीं लिखा तो भी चलेगा, हम 65H7F6 इज अ टोटल असेंबली एज पर IS स्टैंडर्ड. और उसमें क्या क्या देना जरूरी है अभी हमको? आई यूनिट टॉलरेंस आई कैलकुलेट करने का एक फॉर्मूला है. देखो ये आई यूनिट टॉलरेंस आई, ये हम लोग एग्जाम में देते हैं. कभी कभी नहीं दिया तो भी लोगों को खुद मालूम होना जरूरी है. 0.45 क्यूब रूट ऑफ डी प्लस 0.001 इंटू डी. तो ये डी कौन सा है? तो ये डी है डायमीटर स्टेप्स. तो ये डायमीटर स्टेप्स क्या है? तो ये डायमीटर स्टेप्स है, ये डायमीटर स्टेप्स है. देखो द डायमीटर स्टेप्स 1 से 3 का एक है, 3 से 6 का है, 6 to 10 इज देयर, 10 to 18 लाइक दैट. तो हमने जो 65 अभी यहाँ पे पूछा है, फॉर एग्जाम्पल 65 हमने पूछा है, तो ये कौन से डायमीटर स्टेप में है? तो ये 65 हमारे इसमें है ना, 50 और 18. तो हमारा इन दिस केस D1 होगा 50 एंड D2 होगा 80. तो उसका ज्योमेट्रिक मीन हमको लेना है ये कैलकुलेशन में. यूनिट टॉलरेंस जो फॉर्मूला है ना, यहाँ पे हमने देखो लिखा है 0.45 जो वो प्रॉब्लम में अभी था. तो ये यूनिट टॉलरेंस निकालना है आई दैट इज इक्वल टू 0.45 क्यूब रूट ऑफ डी. ये डी कौन सा रहेगा? ये डी रहेगा, D1 एंड D2. और ये डायमीटर स्टेप्स यहाँ पे दिए हैं देखो 30 to 50, क्योंकि हमारा 65 लाइज इन दिस. ओके ऐसा. हमेशा जंबलिंग क्या होता है? हाँ बोलो सर. अगर एक्चुअल केस में कहीं पे जो डायमीटर है वो डायमीटर स्टेप्स से एक्सीड होता रहेगा तो डायमीटर स्टेप से एक्सीड मतलब मैं समझा नहीं. मतलब ये जो 500 दिया है ना मैक्सिमम, D2 इज 500, उससे एक्सीड होता रहेगा तो फिर D1 D2 कैसे लेंगे? हाँ मैं बताता हूँ. वेरी गुड क्वेश्चन, वेरी वेरी गुड क्वेश्चन. अरे आई लाइक इट, सो इट मींस यू आर वेरी वेरी अटेंटिव. तो मैं आपको कहना चाहता हूँ कि आज तक जहाँ से जब तक मैंने 1981 से सब जो भी पेपर देखे इसमें 120-180 के ऊपर कोई गया नहीं अभी तक, सबसे पहली चीज. और बुक्स भी उतना एक्सपेक्ट नहीं कर रहा है. तो 1 to 500 तक ये जो चार्ट है ये हर जगह दिया है. एंड नाउअडेज वी आर गिविंग यू डायमीटर स्टेप्स इन द योर प्रॉब्लम, सो यू नीड नॉट वरी फॉर दैट. अगर वैसा प्रॉब्लम हमने पूछा तो इट विल बी आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी टू गिव D1 एंड D2, क्योंकि ये स्टैंडर्ड से बाहर है. इवन देखो ये रेगुलर में है तो भी हम लोग दे रहे हैं 50 to 80. And for your information, if you go to any Indian book, hello. Yes, sir. Just a minute. Are you listening, na? Yes, sir. Yes, sir. 1 to 500. It is a table given in any Indian book. इसमें आप foreign book use नहीं कर सकते हैं. क्यों मालूम है? क्योंकि ये हम IAS standard इसके लिए strictly follow करते हैं. So if you go to internet etc. or if you go to RK Jain or IC Gupta, which are our textbooks for metrology, you will find 500 onward, 501 se leke aage jo bhi diameter hai, 3150, isme 99% all diameters are coming. 99% calculations in the world are fitting. उससे आगे अगर हम लोग जा रहे हैं तो इट इज एक्सपेक्टेड दैट द व्हील्स एंड अदर थिंग आर टू बी मेड बाय सेगमेंट्स. ओके, तो उसमें अगर आपको ओपन टॉलरेंस
क्योंकि उसके बाद जो आपका बड़ा ये आएगा व्हील वगैरह आएगा, तो दैट इज नॉट गोइंग टू फिट इन अनदर कॉम्पोनेंट, वो तो एक्चुअली बड़ा व्हील आउटर डायमीटर के लिए रहेगा। तो 3150 तक ऑल डायमेंशंस इन द वर्ल्ड एक्चुअल फंक्शनल रिक्वायरमेंट्स आर देयर, तो 3150 तक आपके डायमीटर फिक्स किए 501 के बाद, और उसके लिए फिर फंडामेंटल डेविएशन के फॉर्मूले भी अलग है। मतलब ये 500 डायमीटर तक फंडामेंटल डेविएशन के फॉर्मूले अलग है, और 500 के बाद 3150 तक अलग फॉर्मूले। लेकिन ये एप्लीकेशंस रेयर एप्लीकेशंस है, मोस्ट ऑफ द एप्लीकेशंस आर विद इन 500, दैट्स व्हाई वी आर यूजिंग दिस ओनली। रेयर केस में 501 से 3150 तक एप्लीकेशंस है, और उससे ज्यादा एप्लीकेशन इट इज नॉट ऑब्जर्व। अगर वैसे एक्सेप्शनल केस में अगर हुए तो उसके लिए वो डायमीटर स्टेप निकाला जाएगा या टॉलरेंस कैलकुलेट करना पड़ेगा। फिर ये जो डायमीटर स्टेप बनाने वाले जो लोग हैं उनके लिए हम, बट दैट थिंग हैज नॉट येट इट इज रिपोर्ट। आई थिंक योर क्वेरी इज यस सर 3150 तक है चार्ट, वो चार्ट भी है अपने आईएस स्टैंडर्ड का, और अपना आर्केजन का जो ये बुक है अभी मैं आपको दिखा नहीं सकता बच्चों, एक मिनट। अच्छा अपने को टाइम है, कह रहे हैं 10:12 हो गया, ठीक है मैं तरह नेट की तरफ जाके दिखाऊं क्या आपको, क्या आपको जाना है दूसरे लेक्चर को? क्या करूं मैं अभी, वो नेट पे जाना पड़ेगा मेरे को, एक मिनट मैं जाता हूं इंटरनेट पे आके देखता हूं इमीडिएट, रुको तुम लोग। इसको देखो ये रिवाइज किया है 9/1/93 को रिवाइज किया है डेविएशन। अरे हाँ ये देखो बच्चों ये 93 को रिवाइज किया है फिर से इंडियन स्टैंडर्ड, इसमें अंदर आपको ये देखो ये स्टैंडर्ड टॉलरेंस आ गया है, देखो दिख रहा है ना बच्चों? Are you able to see? Hello? No sir, no, we can't able, we are not able to see. नहीं नहीं ये IS मैंने ओपन किया है इसमें स्क्रीन पे, और आपका भी ये ओपन है फिर भी नहीं दिख रहा है? नहीं नहीं सर, नहीं सर, फिर ये इसका मतलब PDF ही दिख रहा है शायद, शायद फ्रीज हो गया है सर। नहीं फ्रीज हो गया क्या? क्योंकि ये दिखना चाहिए, क्योंकि मैं स्क्रीन पे देख रहा हूँ आपको, ठीक है IS 9/1/93 मैंने ओपन किया, ये रिवाइज किया सेम सर, सर वो वाला टैब सिलेक्ट करो, ये टैब बंद करो, पीडीएफ का टैब बंद करो और वो वाला सिलेक्ट करो। अच्छा ये पीडीएफ का बंद करूं? अच्छा क्लोज ऑल टैब नहीं, करंट टैब। हां अरे ये क्या है यार, गया यार ये नहीं हो रहा है, जस्ट अ मिनट डेस्कटॉप। अभी दिख रहा है क्या बच्चों? अभी दिख रहा है क्या? हाँ सर। हाँ चल ठीक है, मतलब ये आईएस का नहीं बराबर है, वो दिख रहा था शायद आपको, ये देखो ये भारतीय मानक यानी इंडियन स्टैंडर्ड है, ये देखो पूरा ये देखो ये इस पे आपको वो देखने को मिलेगा। आप लोगों के वजह से अभी मैं भी थोड़ा सा अंदर जाके देख रहा हूँ, ये रह गया था मेरा देखना अभी लेटेस्ट, बच्चों का क्वेरी आया तो उसी बहाने मुझे भी चांस मिलता है। देखो ये बच्चों हेलो, आर यू एबल टू सी? ये हमने अभी स्टडी किया ना? यस सर।
अभी वही रिवाइज हो गया ये सर। हाँ इधर कुछ एग्जाम्पल्स उन्होंने दिए हैं, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन, ये देखो होल्स शाफ्ट और ये उसका टॉलरेंस बैंड जो हम लोग पढ़ा रहे हैं ना, ये देखो ये स्टाइल से पढ़ा रहे हैं अभी ये। और ये क्या है भाई, ए डायमीटर स्टेप्स है क्या, ये क्या डायमीटर स्टेप्स है, देखो बच्चों देखो डायमीटर स्टेप्स है, हाँ 3 to 6 और ये देखो 3150 है बस। सर ऊपर ऊपर जाओ सर, एक मिनट ऊपर किधर, इधर नहीं नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं सर, ये यही बराबर है ना। हाँ हम कहाँ तक आए थे, 500 तक थे ना अपना वो चार्ट है, ये देखो 500 के आगे देखो ये 630 630। अच्छा तुमको एक ये समझ में आए क्या, 630 कैसा दिया ये, 500 तो हाँ 50 के इसके बाद 500 है तो 80 नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है, ये देखो ये 800 80 80 का एक 800 बीच में आया और ये 63 ये कैसा आया मालूम है क्या, ये 500 और 800 का बीच का एवरेज डायमीटर है ये, अच्छे से ये कि इन्होंने बीच में डाला है, मतलब ये 50 और 80 के बीच में है, अगर 63 आता है ना तो उसको 10 से मल्टीप्लाई करके वो एक स्टेप लाया उन्होंने। ये स्टेप उन्होंने क्यों लाया बीच का, क्योंकि जैसा डायमीटर बढ़ता जाता है वो डिफरेंस बहुत बढ़ता जाता है ना, तो उन्होंने वो भी एक लॉजिकल किया देखो, ये देखो लॉजिकल किया 800, अभी 800 और 1250 के बीच में 1000 लाया, इधर अपन 80 और 120 है ना, ये देखो ये आइडिया देखो है ना, आप समझ गए ना एनालॉजी को, उन्होंने उन्होंने कैसा आइडिया किया है उसका, अपने इट्स क्वाइट इंटरेस्टिंग है, ये तो एक्चुअली स्टडी है। ये देखो 80 का 10 गुना किया तो 800 आया, 120 का 1200 आया और बीच में ले लिया, ये देखो इधर भी है 50 का 500 किया, ये कौन सा है 800 भी किया और बीच का 630 किया, क्योंकि 50 और 80 का एवरेज वो 630 आता है। ये मैं पहले बहुत खेलता था ये सब ट्रायल एंड एरर करके, एज अ न्यू टीचर ना मैं बहुत इंटरेस्ट लेता था इसमें सब, ये चीज ऐसा करते करते ये बहुत बड़ा स्टेप है देखो, 2000 से 2500 तक फिर स्टैंडर्डाइज है, IT1 IT6 ये जो है ना, ये जो फॉर्मूले है ना, ये हर एक डायमीटर के लिए कितना करके बैठे यार ये लोग, इसलिए इन्होंने क्या किया है एक स्टेप बनाया कि ये रेंज आता है तो इसका टॉलरेंस इतना लेना चाहिए, ऐसा स्टैंडर्ड उन्होंने बनाया, ये इज क्वाइट इंटरेस्टिंग, ये फंडामेंटल डेविएशन हम लोग देखेंगे क्या। ये देखो बच्चों फंडामेंटल डेविएशन है लगता है, ये देखो जी एफ जी अपर डेविएशन है, देखो फंडामेंटल डेविएशन ऐसे फॉर्मूले है देखो, ये देखो निगेटिव पॉजिटिव ये सब है ना दिख रहा है ना, ये देखो ये डायमीटर स्टेप्स दिए हैं तो उसके लिए ये क्या रहेगा फंडामेंटल डेविएशन ऐसा सब दिए। सर सॉरी टू इंटरवीन बिटवीन सर, 10-20 हो गए। हाँ लेकिन नहीं होने दो यार, अभी तुम्हारा क्वेरी आया लास्ट मोमेंट तो मैं क्या? नहीं अरे और... नहीं सर मतलब मैं बता रहा हूँ, नहीं ठीक है मैं एक दो मिनट में छोड़ता हूँ आपको, ये देखो ये लेवल तक आता है, ये देखो 500 के आगे देखो फॉर्मूले भी बदलते हैं, देखो मैं बदल ना इधर का तो गायब ही है, 500 के आगे जब वो बड़ा डायमीटर होता है तो स्ट्रिंजेंट जो है ना टॉलरेंस स्ट्रिंजेंट वो तो चांस ही नहीं है आने का, मतलब उसी इसीलिए वो जो आगे वाला है ना डी शार्प ये शार्प वो आते हैं, ये पहले वाले शार्प उसमें आते ही नहीं है, वो सब किया ही नहीं उन्होंने, वो भानगढ़ निकल दिए उन्होंने 500 के बाद है ना, ये डायरेक्टली उन्होंने क्या किया डी शार्प से लेके चालू है, मतलब दे आर स्टैंडर्डाइज मेनी थिंग अप टू 3150 ओके। तो ये देखो तो आपका समाधान हुआ बच्चों, ठीक है आर यू सैटिस्फाइड? यस सर यस सर। फिर हम लोग अभी रिकॉर्डिंग बंद करते हैं और आपका अटेंडेंस लेते हैं, रुको किधर मत जाओ, मोर स्टॉप रिकॉर्डिंग, स्टॉप कर बेटा, स्टॉप किया, स्टॉप।